आज हम पढ़ेंगे बच्चों शॉर्ट एंड लॉन्ग साउंड ऑफ आई इन इंग्लिश। ये है बिट, बिट, सिट, सिट, विन, विन, लिड, लिड, फिट, फिट, रिब, रिब, पिन, पिन, टिप, टिप, पिट, पिट, जिप, जिप। अब हम पढ़ेंगे लॉन्ग साउंड। आइस, आइस, राइड, राइड, शाइन, शाइन, टाइम, टाइम, फाइव, फाइव, पाइन, पाइन, फायर, फायर, काइट, काइट, लाइन, लाइन, बाइक, बाइक,